देखते अंकों और सुनते कानों को मेरी तरफ से अस्सलाम वालेकुम। इस उम्मीद के साथ कि आप सब ठीक ठाक होंगे। हाजिर हुआ हूँ एक नई वीडियो के साथ जिसमें हमने खोला है, जैसे आपके सामने सामान पड़ा है, एक ब्रेकेल वाला हिस्सा जो कि एसजी का है। तो इसके सामान हमने खोले हैं और ये उस ट्यूब में तब्दील होगा। इसके सारे सामान उसमें फिट होंगे क्योंकि वो सादा है और ये ब्रेकेल का है। ये इसके तमाम ड्रम और जो है ना लेदर वगैरह शू सारे पड़े हैं। तो उम्मीद है कि आप वीडियो को पूरी देखेंगे और इंशाल्लाह आपको मज़ा भी आएगा। तो चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और कमेंट लाजमी करें और वीडियो को पूरा देखें। जैसे मैंने आपको पहले बताया कि ये हिस्सा जो है ये ब्रिकेल है, इसे हमने तब्दील करना है सादे में। तो इसके सामानों को तो वैसे भी हमें दूसरे सूट में लगाना है, लेकिन इस वक्त ये जो आपके सामने है, जो स्क्रीन पर आपको नज़र आ रहा है, ये एक सादा रेवड़ी बन चुका है जो कि अंदर से माशाल्लाह बहुत साफ है। तो इसमें भी खराद का काम करवा के हम लोग इसे वापस से एक सादा हिस्से में फिट करेंगे और मुझे उम्मीद है कि वो इंशाल्लाह ज़बरदस्त काम भी करेगा। जो अभी आपको स्क्रीन पर नज़र आ रहा है इसे कहते हैं गुच्छा। ये गुच्छा जो इस हिस्से से निकला था, पहले तो मुझे बड़ी खुशी थी कि ये एक अच्छा साफ गुच्छा है, लेकिन मुझे अफसोस के साथ कहना पड़ रहा है कि इसका पॉलिश भी उठ चुका है और इस गुच्छे के जो खड़ा है इसके जरियों पर थोड़े बहुत दाग भी आए हैं, जो कि बाद में गाड़ी चलाते हुए इससे आवाज़ आती है, जो कि ड्राइवर हजरात इसको पसंद नहीं करते, लेकिन इसका कोई ख़ास मसला नहीं होता। तो इंशाल्लाह इसको दोबारा फिटिंग का वीडियो में वापस अगली वीडियो डालूंगा। मुझे उम्मीद है आपने वीडियो पूरा देखा होगा और आपको पसंद भी आएगी। मिलते हैं एक अगली वीडियो में एक नए काम के साथ। अस्सलाम वालेकुम।